हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका स्वागत है मेरे चैनल टेक वीडियोस। दोस्तों मैं प्रांजल। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ 40,000 के रुपीस के अंदर बनने वाला गेमिंग पीसी, जो आपको बहुत ही इजीली 180p पे और 60 fps की गेमिंग करा देगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मैंने कंपोनेंट यूज करे हैं वो हमारे एक दूसरे के ऑप्शन के, जो मतलब कंपोनेंट यूज कर रहे हैं जो बेस्ट सूट करेंगे एक दूसरे को। तो मेरा मेन फोकस ये होगा कि आपको सबसे बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस मिले इस पीसी में। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए और वीडियो को भी लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो बिना किसी तरह की चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं इसमें यूज करने वाले कंपोनेंट की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें यूज करने वाले सीपीयू की। तो सब इसमें सीपीयू हम यूज कर रहे हैं इंटेल कोर i3 का 9100F का प्रोसेसर। इसकी प्राइस है लगभग 6,950 रुपीज। तो उसको अगर आप खरीदना चाहते हैं, इसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। और अगर चाहें तो आप अगर कोई सेल चल रही होगी तो इस पे आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। हम इसको इसमें यूज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये इसकी प्राइस के हिसाब से और ये इंटेल बेस्ड हमारा ये बिल्ड होने वाला है। तो इसमें आप मतलब ये प्रोसेसर है, ये मतलब एक तरह से राइजन के इक्वल है। राइजन 5 प्रोसेसर है, उसके इक्वल है ये वाला प्रोसेसर इंटेल का i3 9100। और इसलिए हम इसमें प्रोसेसर इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि इस जो बिल्ड में हम ग्राफिक कार्ड एक्स्ट्रा मतलब इनबिल्ड ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं, इसमें हम एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड यूज करेंगे। तो उसकी बाद हम बात करेंगे। चलिए पहले हम इस सीपीयू की बात कर लेते हैं। तो जो सीपीयू के जो स्पेक्स हैं सीपीयू के, तो ये सीपीयू है जो इंटेल का 9th जेन कोर वाला i3 95 प्रोसेसर है, जो कि क्वाड कोर सीपीयू है। ये आपको बूस्ट क्लॉक है, इसमें 4.20 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट क्लॉक मिलती है। और ये राइजन 5 2600 को बहुत ही आसानी से हरा देता है। और ये राइजन 5 2600 से ज्यादा अच्छा प्रोसेसर है। ये आपको 1440p तक और 60 fps पे गेमिंग बहुत ही इजीली से करा देगा। तो जो इंटेल का i5 9400F है, उसकी प्राइस 13,000 रुपीज है। तो वो थोड़ा महंगा पड़ जाता है। तो ये हमारा जो मतलब जो बजट है वो हम लोग को 40,000 के ऊपर चला है। इसलिए मैं इसमें इस वीडियो में मैं आपको जो कंपोनेंट हम यूज कर रहे हैं वो इंटेल आई सीपीयू यूज कर रहे हैं, वो हमारा इंटेल i3 कैनवस वो 9100F सीपीयू हम यूज कर रहे हैं। और जो मैंने बाकी प्रोडक्ट यूज करे हैं वो भी इसी के साथ सुटेबल होंगे। तो मैंने आपको वीडियो पहले बताया था कि हमारे जो मेन इसमें जो हमारा मेन ध्यान होगा गेमिंग पीसी के ऊपर, वो है इसकी परफॉर्मेंस के ऊपर। इसलिए हमने यहाँ सीपीयू चूज किया है। चलिए अब बात कर लेते हैं ग्राफिक कार्ड्स के बारे में। इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का GeForce GTX 1660 ग्राफिक कार्ड, जो 6 GB ग्राफिक कार्ड है। और ये इसकी प्राइस है 16,800 रुपीज। की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, आप वहां से खरीद सकते हैं। तो ये जो ग्राफिक कार्ड इसमें महंगा इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि हम इसमें जो हमारा मेन का बिल्ड में वो होगा, तो इसमें हमको परफॉर्मेंस चाहिए, इसलिए हम वाला इनबिल्ट ग्राफिक कार्ड नहीं यूज कर रहे हैं, इसमें हम यूज कर रहे हैं एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड। तो इसीलिए हमारे बिल्ड की जो बजट है 40,000 है। तो उसमें जो ग्राफिक कार्ड ये थोड़ा महंगा यूज कर रहे हैं ताकि आपको गेमिंग अच्छी कर पाए आप। इस अगर आप ये वाले ग्राफिक कार्ड यूज करेंगे तो आपको 75 प्लस एफपीएस की एवरेज एफपीएस मिलेगी, जो बहुत अच्छी है। यानी 75 की एवरेज एफपीएस है, यानी अगर आपको नॉर्मल एवरेज 82 या 90 के बीच में मिलेगी, जो बहुत ही अच्छी बात है। जो गीगाबाइट की GTX 1660 है, ये बहुत ही इजीली आपको एचडी में या एचडी रेजोल्यूशन में आपको गेमिंग करा देगा। और ये 40,000 रुपए के 40,000 रुपीज की बिल्ड के हिसाब से ये बाकी सब कंपोनेंट को जोड़ जाड़ के ये हमें बजट में फिट हो जाता है। इसलिए हम इसमें आपको गीगाबाइट GeForce GTX 1660 यूज कर रहा है इस बिल्ड में। चलिए बात कर लेते हैं इस बिल्ड में यूज करने वाले मदरबोर्ड के बारे में। इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं एसएस का EXB365MB मदरबोर्ड, जो कि एक इंटेल बेस्ड चिपसेट के ऊपर मदरबोर्ड है। इसमें आप इस मदरबोर्ड में आप खाली इंटेल का ही जो प्रोसेसर है वही आप लगा पाएंगे। तो हमने इसको इसलिए चूज किया है क्योंकि ये हमारे बजट में भी आता है। उसकी प्राइस है 5,445 रुपीज। को आप खरीदना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगी। आप जितने प्रोडक्ट मैंने आपको बताए इन सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस मदरबोर्ड की अगर बात करें तो इसमें आपको B365 चिपसेट देखने को मिल जाता है और ये कोर i3 और i5 जैसे प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। ऐसा फ्यूचर में अगर आप i3 से i5 की तरफ अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपको नया मदरबोर्ड लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप यही मदरबोर्ड में अपना i5 प्रोसेसर लगा सकते हैं। अगर इसमें और भी इसकी डिस्क्रिप्शन में बात करें तो इसमें आपको PCI 16 स्लॉट देखने को मिल जाते हैं, 1 GPU स्लॉट मिल जाता है, ग्राफिक कार्ड वाला स्लॉट और 4 SATA पोर्ट देखने को मिल जाता है। तो ये बजट के हिसाब से हमारे 40,000 रुपीज के बजट के हिसाब से ये हमारे लिए सबसे बेस्ट मदरबोर्ड है, क्योंकि इसलिए मैंने इसको चूज किया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो में। चलिए बात कर लेते हैं इस बजट बिल्ड में हम यूज करने वाली रैम के ऊपर। तो इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं
कॉर्सर की वेंजनेस LPX रैम, इसकी प्राइस 3600 रुपीज। इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाके इसको खरीद सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते तो आप जो कहीं और भी खरीद सकते हैं, लेकिन मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। तो इसकी अगर बात करें तो ये 2600 मेगा हर्ट्ज का हम इसमें रैम यूज कर रहे हैं, 2300 मेगा हर्ट्ज की रैम इसमें हम यूज कर रहे हैं। और ये हमारी जो बजट बिल्ड के हिसाब से हमारे सबसे ज्यादा बजट को सूट कर रही है, इसलिए मैंने वाली रैम चूज करी है। और इसकी जो परफॉर्मेंस है और उसके रिव्यू भी हैं, ये बहुत अच्छे हैं इस रैम के जो ऊपर। और ये हमारे इंटेल और AMD सिस्टम को भी सपोर्ट करती है। तो अब अगर आप इसको चाहे इंटेल वाले सिस्टम बेस पे लगाएं या फिर अपने AMD वाले सिस्टम में भी यूज कर सकते हैं। तो मैं जो इंटेल बिल्ड है इसलिए मैंने कॉर्सर वेन्यू LPS यूज करी है, ये हमारे बजट के हिसाब से सबसे बेस्ट सूट कर रही है। और हमारे जो स्पेक्स है उसके हिसाब से ये रैम हमारे लिए बेस्ट रहेगी, इसलिए मैंने ये कॉर्सर वेन्यू LPX यूज करी है। चलिए बात लेते हैं हमारी गेमिंग पीसी को पावर देने के कंपोनेंट के ऊपर, जो कि है हमारा पावर सप्लाई। इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं कॉर्सर का VX550 पावर सप्लाई, 550 वोल्ट का पावर सप्लाई इसमें यूज कर रहे हैं। इसकी प्राइस है तकरीबन 3550 रुपीज। इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाके इसको खरीद सकते हैं। जो 550 पावर सप्लाई है, ये हमारे बजट बिल्ड के हिसाब से बहुत सबसे ज्यादा सुटेबल है, क्योंकि इसमें यूज करें GTX 1660 जो ग्राफिक कार्ड हम इसमें यूज कर रहे हैं, उसको पावर देने के लिए ये इनफ एंड जो मतलब कंपेटेबल भी होगी। और जो हमारे लिए सबसे बेस्ट पावर सप्लाई 550 वॉट की रहेगी, ना ये ज्यादा रहेगी ना ही कम रहेगी। तो ये हम थोड़ी ज्यादा वॉट की ले रहे हैं, क्योंकि हमारा इसमें हम ग्राफिक कार्ड एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं और हमको थोड़ी ज्यादा पावर सप्लाई की जरूरत पड़ेगी, इसलिए हम इसमें 550 वॉट की जो कॉर्सर की जो VX 550 पावर सप्लाई इसमें यूज कर रहा है। इसकी प्राइस मैंने आपको पहले बता दी है और ये हमारे बजट में भी आ रही है, इसलिए मैंने कॉर्सर VX 550 अपने बिल्ड के लिए चूज करी है। सो गाइस चलिए बात लेते हैं अपने सारे कंपोनेंट को कहाँ रखेंगे अपने कंपोनेंट को। तो इसमें हम यूज कर रहे हैं कैबिनेट की बात कर लेते हैं। इसमें हम कैबिनेट यूज कर रहे हैं कॉर्सर का कैबिनेट सीरीज 175R। इसकी प्राइस है 3400 रुपीज। इसकी भी लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहां जाके चेक कर सकते हैं और आपको लेना चाहते हैं इसको ले सकते हैं। तो ये मैंने इसको कैबिनेट इसलिए चूज किया है क्योंकि ये हमारे जितने प्रोडक्ट हैं उन सब में ये सारे प्रोडक्ट हमारे इसके अंदर बहुत इजीली आ जाएंगे। और ये ना ही ज्यादा बड़ा कैबिनेट और ना ही ज्यादा छोटा कैबिनेट है, और इसके लुक तो बहुत अच्छे हैं, क्योंकि इसमें साइड आपको ग्लास पैनल देखने को मिल जाता है। और जैसा कि आप वीडियो देखते हैं कि इसमें आगे आपको छोटा सा कॉर्सेट लोगो मिल जाता है, इसका कलर चेंज होता रहता है और पूरा ब्लैक कलर में कितना अच्छा लग रहा है इसका लुक। और अगर आप इसके अंदर आप कस्टम लाइटिंग लगा देंगे तो ये और भी अच्छा लगेगा देखने में। तो इसलिए हम इसमें वाला कैबिनेट यूज कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारा पर्सनल प्रेफरेंस है। आप चाहें तो दूसरा भी कैबिनेट यूज कर सकते हैं, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन मेरे सजेशन के हिसाब से आप यही वाला कैबिनेट यूज करिए। आपके बजट के बिल्ड के हिसाब से ये आपको बहुत अच्छा रहेगा। आप जब कभी फ्यूचर में अपडेट करेंगे तो आपको अपना कैबिनेट चेंज नहीं करना पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको ये वाला कैबिनेट के बारे में बताया था। ये आपकी मर्जी, आप इसको लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं। चलिए अपनी वीडियो आगे बढ़ाते हैं और अपने अगले कैबिनेट के बारे में बात करते हैं। सो गाइस चलिए बात कर लेते हैं स्टोरेज सेक्शन के ऊपर। तो इस वीडियो में हम यूज नहीं कर रहे हैं SSD, क्योंकि अगर मैं SSD यूज करूंगा तो मेरे बजट ऊपर चली जाएगी। वो 40,000 रुपीज के बजट की ज्यादा ऊपर जा रहा है हमारा बिल्ड, तो इसलिए मैं आपको SSD यूज नहीं कर रहा हूँ। तो अगर आप चाहते हैं, अगर आप SSD यूज करना चाहते हैं तो आप मार्केट से 2000 रुपीज की SSD यूज करते हैं, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां जाके अपने SSD खरीद सकते हैं और अपने बिल्ड में यूज करते हैं, आपका बजट बनता है। तो मेरे हिसाब से 40 में अगर मैं SSD यूज करूंगा इस बिल्ड में तो मेरा बजट 40,000 रुपीज के ऊपर चला जाएगा। लेकिन मेरा मेन जो मोटिव था वो इस वीडियो में था कि 40,000 रुपीज का बजट बिल्ड दिखाना। तो मैं इसमें खाली यूज कर रहा हूँ हार्ड डिस्क ड्राइव। तो मैं हार्ड डिस्क ड्राइव इसमें जो यूज कर रहा हूँ हमारे Seagate 1TB Barracuda 720 RPM की जो हमारी हार्ड डिस्क ड्राइव वो हम इसमें यूज कर रहे हैं। इसकी प्राइस 2900 रुपीज, जो हमारी इनफ एंड मोर होगी हमारे बिल्ड के हिसाब से। अगर आप 1TB अगर नहीं चाहते तो आप 2TB भी इसमें यूज कर सकते हैं, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, हमारा इसको खरीद सकते हैं। सो गाइस ये हो गया मैं सारे कंपोनेंट की बात। अगर आप कोई कंपोनेंट आप चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, जो आपके अगर सुटेबल अगर आपको इन्फॉर्मेशन हो तो आप कंपोनेंट चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कंपोनेंट के बारे में अगर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप यही कंपोनेंट यूज करिए अपने बिल्ड में, क्योंकि जितने भी मैंने कंपोनेंट बताए वो एक दूसरे को सुटेबल करते हैं, इसलिए मैंने आपको ये सब कंपोनेंट बताए हैं आपको। क्योंकि अगर जैसे आप अगर मदरबोर्ड दूसरा ले लेंगे और AMD बेस्ड मदरबोर्ड ले लेंगे और फिर आप अगर उसमें राइजन प्रोसेसर आप लगाएंगे, इंटेल प्रोसेसर सॉरी अगर मतलब वाइस वर्सा लगाएंगे, मतलब अगर AMD का मदरबोर्ड ले लिया तो उसमें इंटेल प्रोसेसर लगाएंगे तो सपोर्ट नहीं करेगा, तो आपका मदरबोर्ड ही फिर आपको प्रोसेसर नहीं होगा। इसलिए जो मैंने जितने वीडियो बताए वो सूटेबल वाले होते हैं। तो मेरा मेन मोटिव था 40,000 रुपीज़ की बजट बिल्ड के अंदर आपको मतलब बताना है कि सबसे बड़ी बजट बिल्ड पीसी बताना। तो मैंने सारे कंपोनेंट बता दिए, अगर आप बनाना चाहते हैं तो बनवा लीजिए मेरे कंपोनेंट। और अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप नीचे मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर हेल्प करूँगा। तो यही था हमारी वीडियो में दोस्तों, हमारा मेन मोटिव था हमने 40,000 रुपीज़ का बजट बिल्ड मैंने पूरा कर दिया। आप इसकी कंक्लूजन की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको 180p तक की हाई गेमिंग हाई रेजोल्यूशन HD गेमिंग हम बहुत ही ईजी कर पाएंगे।
और आप इसको इसमें 75 टू 80 एफपीएस आपको बड़े एवरेज एफपीएस आपको बड़े आराम से मिले। और अगर आप मीडियम सेटिंग खेलते हैं तो आपका एफपीएस तो 140 या 150 जाएगा आप वैसे। तो अगर आप एकदम हाई रेजोल्यूशन में भी खेलेंगे तभी आपका एफपीएस 80 टू 90 एफपीएस जरूर मिलेगा। तो यही था आज की हमारी वीडियो में दोस्तों। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, ये मुझे काफी मोटिवेट करते हैं और वीडियो बनाने में। तो मैं आपको एक और वीडियो दिखा रहा हूँ, आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं कि आप यहाँ से वाली वीडियो देख सकते हैं, बजट बिल्ड 30,000 रुपीज का बजट बिल्ड आप देख सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ जाके वो वाला बिल्ड देख सकते हैं। अगर आपका 40,000 बजट बिल्ड नहीं है तो आप बजट नहीं है तो आप 30,000 रुपीज का बजट वाले पीसी देखते हैं, उसकी वीडियो मैंने बना रखी है, उसकी कंप्लीट मैंने बता रखे हैं। तो इतना ही हमारे इसकी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।